वो ख्वाब तोड़ता है क्योंकि जगाना चाहता है, परिणाम गलत देता है क्योंकि सिखाना चाहता है, भरी दुनिया में अकेला महसूस कराता है क्योंकि वो साथ खड़ा है, बताना चाहता है। जिसके जैसे कर्म है वापस लौटाता है, ये दुनिया गोल है वो बताना चाहता है। तुझे बंद रास्तों की ओर लेकर जाता है क्योंकि वो तुझे उड़ना सिखाना चाहता है। जिसने तुझे धरती पे भेजा है तुझे सब कुछ सिखाना चाहता है।